राम राम जी, कैसे हो आप सभी। आई होप आप सब ठीक होंगे, तो सोने स्वस्थ होंगे। तो जिस सुबह का टाइम है शुरू सुबह और 6 बज चुके हैं। मैं उठ गई थी 5 बजे से। बच्चों का लंच वंच रेडी करा। लंच में आज मैं बनाऊंगी पनीर के पराठे और बच्चों के लिए दूध वगैरह कर दिया। आज यहाँ पे तैयार होके बैठ गया, अपना बैग लगा रहा है। इतने में इनका लंच रेडी कर देती हूँ क्योंकि लेट हो जाएगा बहुत। तो जी मैं यहाँ पे पनीर कद्दूकस कर रही हूँ और इसमें सभी मसाले ऐड कर देंगे। हल्दी नहीं डालेंगे, बस नमक मिर्च और धनिया पाउडर ये सब डाल के पराठे बना देंगे। कद्दूकस करने से ना ये थोड़ा हो जाएगा, डली डली से नहीं रहने की, इसके अच्छे से हो जाएगा ये मैश। और मैं बनाऊंगी आज इनके लंच में पराठे और बच्चों का दूध वगैरह मैंने कर दिया है और चने की दाल वाली नमकीन। आज बच्चे लेके जाएंगे, मैं लग जाती हूँ फटाफट क्योंकि थोड़ा सा लेट हो गया। तो उन्हें बच्चों को तैयार कराना नहलाने वलाने में, इसीलिए। तो जी यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। मिक्स कर देंगे। इसमें नमक हम थोड़ा ही ऐड करें क्योंकि ना मैंने आटे में भी नमक डाल रखा है। और इस तरह से पराठे बनाने में ना बहुत टेस्टी लगते हैं और आप इनको केचप के साथ या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। लेकिन हम लोग ना हमारे घर में ऐसे ही खाते हैं, चाय के साथ बहुत अच्छे लगते हैं, टेस्टी। एक बार ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड, पनीर के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं खाने में भी। तो जी यहाँ पे मेरा नमक भी मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया और थोड़ा सा ना मैं इसमें जो मैगी भुना मसाला आता है पाउच, तो वो ऐड करूँगी क्योंकि ना उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है और बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं उसको। तो थोड़ा सा एक ऐड कर दूँगी और फिर पराठे बनाने की तैयारी कर लेते हैं यहाँ पे फ्रेंड। बोतल वगैरह भर लो अब। तो जी देखिए यहाँ पे मैंने पराठा बना के तैयार कर दिया और ये सिंगल ही पराठे हैं, मतलब सिंगल लेयर में ही मैंने डबल वाले पराठे नहीं बनाए। और सिंगल भी है, अच्छे आसानी से बन जाते हैं, खाने में भी टेस्टी लगते हैं। और मैं ना यहाँ पे देसी घी में बनाऊंगी क्योंकि हमारे घर में ना मस्टर्ड ऑयल में पराठे कोई भी पसंद नहीं करता, देसी घी के ही पराठे खाते हैं। तो जी आप लोग भी आ जाइए, एंजॉय कीजिए हमारे साथ और एक बार बच्चों के लंच में ज़रूर बना के देना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं बच्चों को भी और हेल्दी पराठा होता है ये। और जी ये देखिए यहाँ पे मैंने पराठे को ना सेकने के मतलब सेकना स्टार्ट कर दिया है देसी घी लगा के यहाँ पे, और इसे पलट भी दिया है यहाँ पे। और आप लोग भी मतलब बनाना ज़रूर इस तरह से। और मुझे ना आप लोगों के साथ एक बात शेयर करनी थी कि जब ना हम अपनी कमाई से कोई चीज़ खरीदते हैं ना, उसकी खुशी ही अलग होती है। तो मैं आगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैंने क्या ख़रीदा है घर वालों के लिए, और बच्चों को और हस्बैंड को मैंने गिफ्ट दिया है। तो आप लोगों के साथ भी शेयर करना बनता है। तो आप लोग भी मेरी फैमिली हो तो आगे ज़रूर सुनना, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए फ्रेंड। सिल्वर पेपर भी खत्म हो गया। और देखिए हमें हस्बैंड तो हमेशा ही गिफ्ट देते हैं, लेकिन वाइफ का भी फ़र्ज़ बनता है कि कभी ना कभी हस्बैंड को या बच्चों को भी गिफ्ट दिया जाए। तो यहाँ पर मैंने भी उन्हें गिफ्ट दिया है बच्चों की फरमाइश पे। बच्चों को वैसे तो मैं मना ही करी थी लेकिन मान नहीं रहे थे, फिर मैंने कहा कोई बात नहीं चलो, और इस सब को मैं ही कर देती हूँ, मेरी तरफ से हो जाएगा ये सब। तो जी आप लोगों को बताएंगे एंड में मैंने क्या दिया है गिफ्ट में।
और मैं जानती हूँ कि हर एक हाउसवाइफ को मन होता है कि मैं भी कुछ करूँ, मैं भी कुछ दूँ। देखिए हम हाउसवाइफ घर में ये कितना भी देखिए काम फ्रेंड, यहाँ कर पे मैं लें। बना रही हूँ चाय के लिए मसाला, क्योंकि अभी बदलता हुआ मौसम है और सभी को, बड़ों को भी बच्चों को भी नज़ला जुकाम की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो यहाँ पे ये इलायची है, काली मिर्च है और भूरी मिर्च है, मतलब कि वाइट मिर्च जिसको बोलते हैं। तो काली मिर्च और सफ़ेद मिर्च और लौंग है, इलायची है। तो इन सबको अच्छे से कूट लेते हैं, मतलब पेस्ट वो बना लेते हैं इनका पाउडर सा, और फिर इसे एक डब्बे में घाल देते हैं। जब चाय बनाएंगे तो 1 चम्मच या 1 चुप्पी, जितनी भी आपको चाय बनानी है उतना ही डाल लीजिए। और नज़ले जुकाम और खांसी में बहुत ही फ़ायदा करती है। तो जी देखिए यहाँ पर मैंने इन सबको पीस लिया, अच्छे से पेस्ट बना दिया, और इस वाले डब्बे में हम इसको भर के रख देंगे। पहले भी मैंने इसमें भर रखा था, और चाय का भी ना टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, और मतलब नुकसान भी नहीं देती। जैसे मौसम चेंज हो रहा है, नज़ला जुकाम की अक्सर बड़ों को भी और बच्चों को भी दिक्कत बनी रहती है, तो थोड़ा सही रहता है। तो ये देखिए डब्बे मैंने घाल दिया, और अभी चाय बनाएंगे तब इसमें डाल देंगे। तो जी अगर पसंद आए तो आप लोग भी ट्राई करना, और चाय भी बहुत टेस्टी लगती है, यकीन मानिए। हेलो जी, राम राम जी, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे लग रही है आज एसी, और एसी लगने से पहले पूरे परिवार की तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब होगी, नज़ला जुकाम में बहुत ज़्यादा, बस पूछिए मत। और ये देखिए आज बच्चे भी स्कूल नहीं गए, अभी देर तक सो रहे हैं, युवान भी और अदिति भी, देवांश भी, क्योंकि स्कूल में ना बच्चों में आई फ्लू फैल गया है, तो इसलिए इनकी छुट्टी करा दी, इसके पापा ने मना कर दी थी। और रात ना आदि भी कुछ अपनी आंखों को दिक्कत सी बता रहा था, मैंने इनको दवाई दे के लिटा दिया था। और नज़ला जुकाम इतना हो रहा, मुझे भी हो रहा, अदिति को भी हो रहा है, और आदि भी छींक रहा था, युवान को भी। तो इसलिए बहुत ही मौसम चेंज हो रहा है ना, इसलिए थोड़ा सा मैंने चाय वाला मसाला भी बनाया था आज, क्योंकि उसमें डाल के ना थोड़ा सा आराम मिलता है नज़ले जुकाम में। और यहाँ पे लगा रहे आज एसी वाले भैया आ गए हैं। मैंने तो मना किया था, लेकिन बच्चे और बच्चों के पापा नहीं मान रहे थे कि नहीं लगवाएंगे, क्योंकि नुकसान देती है ये सब चीज़ें। पर बच्चे हैं, माननी पड़ती हैं इनकी बातें जब ये जिद करते हैं। तो ये देखे बच्चे आज पूरे फुल एंजॉय कर रहे हैं, आज छुट्टी का मज़ा उठा रहे हैं। और देवांश तो अपनी पूरी नींद खींच रहा है, क्योंकि सुबह जल्दी उठना पड़ जाए ना, 5 या 5:30 बजे से उठ जाते हैं ये, इसीलिए। और थोड़ी आवाज़ से भी चेंज हो रही है नज़ले की वजह से। और अदिति आप बताइए, आपको कैसा फील हो रहा है एसी लगी? और एसी लगने से पहले छींक आ रही बहुत ज़्यादा है। और युवान आपको क्या हो रहा, आप बताइए? नन्नो भाई को खांसी हो रही है। और देवांश गुड मॉर्निंग बोलो सबको, इधर को फेस करके बोलो बेटा, गुड मॉर्निंग। आप भी बोलो अदिति, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और नन्नो भाई आप भी बोलो हेलो, बोलो हेलो। और ये देखिए यहाँ पे अच्छी लग रही है इधर वाले रूम में। अभी हमें ना बेड इधर से उस वाले रूम में सेट करना पड़ेगा। आदि लियो बैठा है एसी को, पूरी ठंडक आ रही होगी तेरे में। जोर से VOLTAS, तो एसी बन गया वोल्टास। नन्नो पढ़ रहा, नन्नो को पढ़ा दो। नन्नो पढ़ेगी, नन्नो आप सुनाओ। गाड़ी जा रही, कहाँ जा रही गाड़ी? जल्दी बैठ जाओ सवारी सब। समस्तपुर कौन है? समस्तपुर में
ये देखिए जी डब्बे की इन्होंने गाड़ी बना दी, लगे हुए हैं तीनों बैठ के इसमें। और ये यहाँ पे लेट लगा रहा है और यहाँ पे हमारी एसी लगने लग रही है ऊपर। नन्नो भाई कहाँ जा रहे हैं आप? हैं? स्कूल में जा रहे हैं क्या? ओके बाय, जाओ तो बाय। और ये देखिए यहाँ पे ना तोड़ फोड़ होकर एसी का अलग से फिटिंग करा है। ये बाहर को तो मंदिर भी यहाँ से हटा दिया था। तो जी ये था मेरा सरप्राइज़ गिफ्ट। और हम हाउस वाइफ इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों में खुश हो जाते हैं कि हमारे घर में हर एक चीज़ की फैसिलिटी होनी चाहिए। तो व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर